सभी लोग कैसे हो? वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो ब्लॉग नहीं वीडियो है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूँ या रील यानी तो कॉमेडी शॉर्ट्स कॉमेडी। बहुत ज्यादा इस आवाज को साउंड इफेक्ट को सुनते हो। साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करना आपको दिखाता हूँ। सिर्फ इसी तरीके से फ्री डाउनलोड कर सकते हो। आप फर्स्ट ये साउंड सुने ना, और ये सुनो। इस तरह का आप भी कर सकते हो साउंड इफेक्ट एक ही क्लिक पर। जल्द से बिना वीडियो ना लंबा, इसीलिए हम कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। जल्द से आपको चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा। जल्द से बढ़ते हैं आगे। दोस्तों साउंड इफेक्ट को लेने के लिए ज्यादा कुछ नहीं, सिर्फ छोटा सा ये है। तो दोस्तों यहाँ पर गूगल पर आना है। गूगल पर आकर आपको ये सर्च करना है माय इंस्टेंट्स। यहाँ पर फर्स्ट को ही मिल जाएगा आपको। इस पर क्लिक कर आपको फर्स्ट पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर फर्स्ट को क्लिक कर रहा हूँ मैं, और यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सारे के सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ मैं एक बार। ये यहाँ पर देख सकते हो इतने सारे साउंड इफेक्ट, यहाँ पर सारे साउंड इफेक्ट है। आपको साउंड ट्रैक पर रख कर दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पर इस तरह का आप भी कर सकते हो। यहाँ पर कितने टेस्ट करते हैं ना उतने आ जाएंगे, देख सकते हो इतने सारे आपको मिल जाएंगे। ये यहाँ पर आपको कौन सा चाहिए यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो दोस्तों आपको इसी तरीके से सीखने को मिला होगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के। जय हिंद, वंदे भारत।